दूर का क्या टेंशन कर रहा है यार, मैं छोड़ दूंगा ना सबको घर पे, एक एक को घर पे छोड़ूंगा। तुम लोग का भाई है यार, तुम लोग इधर फालतू में टेंशन कर रहे हो। अरे यार, हेलो। हाँ तो मम्मी, मतलब मैं घर से निकलता नहीं हूँ कि आपके फोन आना चालू हो जाते। मेरे को ना परेशान करके मारा है आपने। मैं घूम नहीं सकता अपने फ्रेंड्स के साथ? हाँ नहीं, मैं अपने टाइम पे आऊंगा यार, मेरे को फोन नहीं करो यार प्लीज। अरे यार, हेलो। हाँ, अरे यार मम्मी अब तो बड़ा हो गया यार, अब तो लाइफ के डिसीजंस लेने दो। नहीं, मैं नहीं आऊंगा, नहीं मैं आऊंगा ही नहीं। मम्मियों ने भी परेशान करके मारा है यार।